हेलो दोस्तों, अगर आपको खांसी की समस्या है और काफ़ी पुरानी खांसी हो गई और ठीक नहीं हो रही है तो ये उपाय आपके लिए। आपको करना क्या है, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और इलायची, इनको पीसकर पाउडर बनाना है और उसमें तुलसी और अदरक का रस डालकर शहद के साथ मिलाकर आपको पीना है। इससे आपकी खांसी दूर होगी। इसके साथ साथ आपको मुलेठी का चूर्ण और काली मिर्च को भूंजकर आपको गुड़ के साथ छोटी छोटी गोलियां बनाकर खानी है। इससे भी आपकी खांसी बिल्कुल ठीक होगी। करके देखें।